नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात, मैं उम्मीद करता हूँ आप खैर आफ़ियत से होंगे। मैं हूँ आपका भाई मोहम्मद शहज़ाद और आप देख रहे हैं अपना प्यारा चैनल एबन वजीफ़ा। तो हज़रात, आज मैं फिर हाजिर हूँ आपकी बारगाह में एक न्यू अमल लेकर। अमल क्या है? किसी भी हज़रात को बुखार आ जाता हो और वो ठीक ना होता हो, तो हज़रात इस अमल के ज़रिए उन हज़रात का बुखार ठीक कर सकते हैं। तो हज़रात, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हज़रात चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो हज़रात चलिए शुरू करते हैं। नाज़रीन इकराम, जैसे कि किसी भी हज़रात को बुखार आ जाता हो और बहुत सारा इलाज किया हो, बहुत सारी दवाएं टैबलेट यूज़ की हूँ, बट उनका बुखार नहीं जाता, तो हज़रात आज मैं जो ये अमल लेकर आपकी बारगाह में हाजिर हुआ हूँ, ये अमल बुखार के लिए बहुत ही बेहतरीन है। ख़ास तौर से बुखार के लिए बहुत ही अच्छा अमल है। तो हज़रात, इस अमल को करने का तरीका क्या है, इस तरीके से करना है, मैं आपके गोशे नसीम कर रहा हूँ, समाअत करें। हज़रात, किसी भी हज़रात को बुखार आ जाता हो, मर्द हो या औरत, बूढ़ा हो या जवान, किसी भी हज़रात को बुखार हो तो हज़रात ये अमल करें। ये 5 मिनट का अमल करें, इंशाअल्लाह उन हज़रात का बुखार बिल्कुल चला जाएगा। तो हज़रात, करना क्या है? करना ये है कि ये जो नक्श मैं आपको स्क्रीन पर दिखाऊंगा, ये नक्श आपको सेम लिख लेना है। मैं बिस्मिल्लाह के नक्श लिखना है, नक्श लिखना है, उसके नीचे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी लिखना है और उसके नीचे कुरान मजीद की एक आयत जो कि सूरह बनी इसराइल से है, जो 15वें पारे में मौजूद है, 8वें और 9वें रुकू के बीच में है। कौन सी आयत कौन सी है? मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन वला यज़ीदुज़्ज़ालिमीन इल्ला खसारा। ये आयत भी उस नक्श के नीचे लिखना है। फिर उस नक्श को लिखकर फोल्ड कर लें और उसका मोम जामा कर लें। मोम जामा करके उन हज़रात के गले में डाल दें जिन हज़रात को बुखार हो और उनका बहुत सारा इलाज किया हो बट उनका बुखार नहीं उतरता हो। तो हज़रात, ये नक्श लिखकर आप उन हज़रात के गले में डाल दें। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से उन हज़रात का बुखार बिल्कुल ही काफूर हो जाएगा इंशाअल्लाह। तो हज़रात, वो नक्श है कौन सा? ये देखिए हज़रात, मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। ये देखिए, आप इस नक्श का स्क्रीनशॉट लेकर भी सेव कर सकते हैं लिखने के लिए, वरना हमारी वीडियो के ज़रिए भी लिख सकते हैं। तो हज़रात, इसी तरीके से सेम लिखना है और लिखकर उसका मोम जामा करके उन हज़रात के गले में डाल दें। इंशाअल्लाह उन हज़रात का बुखार बिल्कुल ही काफूर हो जाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। तो हज़रात, अमल बहुत ही अच्छा है, बहुत ही बेहतरीन है। आप हज़रात इस अमल को एक मरतबा ज़रूर करें और इसकी तासीर देखें, इसकी बरकत देखें। इंशाअल्लाह 100% फ़ायदा हासिल होगा। तो हज़रात, तरीका मैंने आपको बता दिया है, इसी तरीके से करना है। तो हज़रात, मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें अपने दोस्त फ्रेंड्स के साथ, ताकि वो भी देखें और फ़ायदा हासिल करें। और जो हज़रात हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हज़रात चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें
ताकि सबसे पहले आपके पास वीडियो पहुंचे। आज की वीडियो में बस यहीं तक, मिलते हैं अगली वीडियो में न्यू अमल के साथ। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।